हेलो दोस्तों, आज की कहानी का शीर्षक है कुसंग से बचो। तिलक नगर के रास्ते में पीपल का एक पेड़ था। उस पर एक कौवा रहता था। पेड़ के पास ही नदी के किनारे एक हंस रहता था। दोनों स्वभाव में एक दूसरे से अलग थे। हंस बेचारा सच बोलने वाला और दयालु स्वभाव का था, परंतु कौवा दुष्ट प्रवृत्ति का था। गर्मी के दिन थे। एक यात्री थका हारा उस पेड़ के नीचे आराम करने के लिए आया। पेड़ की ठंडी हवा और छाया से उसकी सारी थकावट दूर हो गई। उसने अपना धनुष बाण सिर के नीचे रखा और वहीं पर सो गया। वह काफी देर तक पेड़ की ठंडी छाया में सोता रहा। तब तक सूर्य पश्चिम की ओर चला गया, जिसके कारण उस पेड़ की छाया हट गई और सूर्य की तेज किरणें यात्री के मुख पर पड़ने लगी। हंस ने देखा और अपने पंख फैला दिए, जिससे वह यात्री तपती धूप से बचा रहा। नींद के कारण यात्री का मुंह खुला हुआ था। कौवे ने हंस को उस यात्री पर अपने पंख फैलाए छाया करते देखा तो बोला, अरे भाई, तुम इस यात्री के लिए इतना कष्ट क्यों उठा रहे हो? क्या तुम्हें नहीं पता कि यह मानव जाति हमारी शत्रु है? इस पर दया क्यों करते हो? शत्रु पर तो कभी भी भूलकर भी दया नहीं करनी चाहिए। हंस कहता है, भैया, सभी प्राणी एक जैसे नहीं होते हैं। जैसे पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। हमें हमेशा अच्छे काम की ओर ध्यान देना चाहिए। किसी के दुर्गुणों से हमें क्या लेना। कौवा कहता है, ये सब बेकार की बातें हैं। जैसे ये प्राणी हमें सताते हैं, वैसे ही हमें भी इन्हें मजा चखाते रहना चाहिए। अब देखो कि मैं इस यात्री को कैसे मजा चखाता हूँ। यह कहते हुए कौवे ने उसके मुंह पर बीट कर दी और वहां से उड़ गया। जैसे ही उस यात्री के मुंह पर बीट गिरी, वह एकदम से उठा और क्रोध से भरकर ऊपर वृक्ष की ओर देखने लगा। कौवा तो बीट करके उड़ चुका था। अब तो वहां बेचारा हंस ही बैठा था। यात्री ने समझा कि शायद इसी हंस ने मुझ पर बीट कर दी है। तभी उसने क्रोध में भरकर धनुष उठाया और तीर चढ़ाकर हंस पर छोड़ दिया। तीर लगते ही हंस धरती पर आ गिरा। उसके मुख से एक दर्द भरी चीख निकली और इसके साथ ही उसके जीवन का अंत हो गया। दोस्तों, इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमेशा अच्छी संगत में रहो। गलत संगत में रहने से बिना गलती के भी आपको सजा भुगतनी पड़ती है। दोस्तों, कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली कहानी के साथ।